तो गाइज आज हमारे तावड़े में छांट आने लग रही। हमारे पहली मायत कहता भी तावड़े में छांट जद आवे जद भूत भूतनी को ब्याह मंडे है। लेकिन गाइज यहाँ कोनी होवे। आजकल के टावरान जब कह देनी यहाँ तो दूसरा को मजाक उड़ान लग जाए। तो मैं तो जद बुड़ जानता लेकिन आजकल हर टाबर जमा ही कौन बुड़े। तो आज तावड़े के अंदर छांट आवे ही पर जद आवे जद थोड़ा सो बदले सूरज नक्का हुए अरे छांट आती हुए जब तावड़े मान लग जाए। पर यहाँ फंकी तो बिठा गई सारी नीचे।